मॉर्निंग फैमिली, कैसे हैं आप सब। मैं कंचन द्विवेदी एक नई वीडियो के साथ, एक नए गाने के साथ, एक नई उमंग के साथ आप लोगों के सामने हाजिर हूँ। तो बताइए कैसे हैं आप सब। और आप लोगों का बहुत ही धन्यवाद, बहुत ही शुक्रिया, थैंक यू। आप मेरे चैनल को इतना सपोर्ट कर रहे हैं, इतना लाइक कर रहे हैं, इतना सब्सक्राइब कर रहे हैं, उसके लिए धन्यवाद। ऐसे ही अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखें और मेरे चैनल को देखते रहें, मेरे चैनल को टाइम दें और हाँ, अपना प्यार हम पे ऐसे ही बरसाते रहें। तो बताइए कैसे हैं आप सब। मैं कंचन द्विवेदी आज एक नए गाने के साथ आप लोगों के सामने हाजिर हूँ। तो आप लोगों के यहाँ भी क्या हो रहा है? हम तो अपना काम कर रहे हैं आप लोगों को एंटरटेन करने का। तो चलिए, ज़्यादा ना बात करते हुए, आप लोगों को ज़्यादा ना वेट कराते हुए, हम आप लोगों के गाने की तरफ बढ़ते हैं। चलिए। बिंदिया चमके, बिंदिया चमके, चूड़ी खन के, लौंग मारे लसकारे, हम हो गए तुम्हारे, हम हो गए तुम्हारे, हम हो गए तुम्हारे। मोरे सजने मोहे थारी कसम, मोरे सजने मोहे थारी कसम, मोरी मांग में भर दे तारे। बिंदिया चमके, चूड़ी खन के, लौंग मारे लसकारे, हम हो गए तुम्हारे, हम हो गए तुम्हारे। कटती नहीं अब तो रातें, सब कह जाती हैं आँखें, मुझको कुछ कुछ होता है जब थामी तू ये बाहें। कटती नहीं अब तो रातें, सब कह जाती हैं आँखें, मुझको कुछ कुछ होता है जब थामे तो ये बाहें। खुद को हम भूल जाएंगे, तुमको नहीं भूल पाएंगे, तुमको अगर भूल जाएंगे, हम जीना ना चाहेंगे। पूरे हुए अरमा सारे, बस में नहीं हम हमारे, हम हो गए तुम्हारे, हम हो गए तुम्हारे। मोहे सजने मोहे थारी कसम, मोहे सजने मोहे थारी कसम, मोरी मांग में भर दे तारे। बिंदिया चमके, चूड़ी खन के, लौंग मारे लसकारे, हम हो गए तुम्हारे, हम हो गए तुम्हारे, हम हो गए तुम्हारे, हम हो गए तुम्हारे। धन्यवाद, थैंक यू। और मेरा गाना आपको कैसा लग रहा है? लग रहा है, लग रहा है। कमेंट करके ज़रूर बताना और मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा देखिए, शेयर भी कर दें भाई। और सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि हमारा आपका रिश्ता फिर कैसे बनेगा? सब्सक्राइब नहीं करोगे आप लोग तो सब्सक्राइब करो और फटाफट मेरी वीडियो देखो और फटाफट लाइक मारो अगर हमसे प्यार करते हैं आप तो। और हमें उम्मीद है, पहले भी थी, अभी भी है, आगे भी है, कि आप लोग हमें और हमारे चैनल को बहुत ही ज़्यादा प्यार देंगे और हमारे वीडियो में बने रहने के लिए आप हमें सब्सक्राइब भी करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा देखेंगे भी। और अभी जो है हम लोग क्या कहते हैं, सोच रही हूँ क्या बोलूँ।
चलिए जल्दी जल्दी फटाफट सब्सक्राइब करते जाइए, फटाफट सब्सक्राइब करते जाइए, जल्दी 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 जल्दी, और हमसे जुड़ते जाइए और हमारे नए नए गाने सुनते जाइए। और हाँ, हमारा गाना आपको कैसा लग रहा है ज़रूर बताना। ये सब तो अभी मजाक चल रहा है, थोड़ा मूड फ्रेश होने के लिए। आदमी आजकल टेंशन इतना ज़्यादा है, पूछो मत। तो हंसते हुए हम आपसे विदा लेते हैं और मिलेंगे एक नए गाने के साथ, आप लोगों के सामने हाजिर होंगे। तब तक के लिए क्या क्या बताई ना, बाय बाय।